हेलो, गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। अमित, दशरथ, राजा, रवि, एम आई ऑडिबल? ओके, गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। माई सेल्फ मनीष ठाकुर, आई एम द असिस्टेंट प्रोफेसर इन मैकेनिकल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट एट दुमका इंजीनियरिंग कॉलेज। Going to teach the time period of the oscillations of a floating body, right? Okay. In the last sessions, we have discussed about how the metacentric height can be calculated, right? Okay. So, उसके according कोई भी floating body है, तो कोई भी floating body का time period है, वो क्या कर रहा है? Oscillate कर रहा है, right? Floating body क्या कर रहा है? यदि आप एक angular displacement देते हो, तो they tends to oscillate about a point that is known as metacentric point, right? ठीक है, तो metacenter के about क्या करता है? Oscillate करता है, ठीक है? तो time of oscillation which is to be find how the time will be calculated, oscillations period कैसे आपका oscillations period कैसे calculate करते हैं, right? ठीक है, so today we are going to discuss about these things, right? तो बढ़ते हैं आगे की तरफ। Look at the figure. Suppose this is the figure here. Already I have discussed. This is a body here, right? When it has given a angular deflections, right? Suppose this is the angular deflection. This is the center line, right? Okay. This is the center line here, and look at this here. This is our weight. Okay, center of gravity. That is there. Center of gravity. That is G here, and through which G check क्या pass करता है? Weight of the body, right? ठीक है, वेट दैट इज डब्ल्यू, राइट? वेट ऑफ द होल बॉडी, राइट? ठीक है, व्हेन गिवन एन एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, दैट इज आप क्या कर रहे हो? यहां से एक एंगुलर डिस्प्लेसमेंट दे रहे हो, दैट इज योर व्हाट? दैट इज योर थीटा। थीटा इज द एंगुलर डिफ्लेक्शन और एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, राइट? फ्रॉम द ओरिजिनल पोजिशन। ओरिजिनल पोजिशन क्या था? थीटा इज इक्वल टू जीरो था। अभी हमने क्या, थीटा इज इक्वल टू थीटा हमने दे दिया, राइट? ठीक है, in this case what will happen here, there will be a buoyancy force acting along the metacenter, right? ठीक है, याद करो, बताया था मैंने, तो यहां से न्यू पोजिशंस ऑफ द सेंटर ऑफ ग्रेविटी हो जाएगा, सेंटर ऑफ बायंसी हो जाएगा। दैट इज सपोज दिस इज द पॉइंट हियर, दिस विल बी द पॉइंट हियर थ्रू विच the whole body tends to oscillate. ठीक है, along this point, the suppose this is the point B dash, this is the point B dash, that is buoyancy, right? New position of the buoyancy forces along which buoyancy force is acting, right? FB is acting, right? ठीक है, is it clear to all of you? Already I have discussed, right? This is the metacenter, right? ठीक है, clear है? Clear or not? Is it clear or not? Yes, sir. Okay, very good. Okay. So, फटाफट यहाँ से इस चीज को फ्री बॉडी डायग्राम में हम दिखाने की कोशिश करते हैं, ठीक है? तो इस चीज को हम फ्री बॉडी डायग्राम में दिखाते हैं, तो क्या हो जाता था मेरे पास? देखिए, ध्यान से देखिएगा, इस चीज का फ्री बॉडी डायग्राम हियर, ठीक है? Okay, this is the free body diagram here. Okay, right, along this is the G, ठीक है? यहां से क्या हो रहा है मेरे पास? W काम कर रहा है यहाँ पे, जस्ट फ्री बॉडी डायग्राम हमने ड्रॉ कर रहा हूँ, ठीक है? दिस इज सपोज दिस इज द पॉइंट M हियर, राइट? मेटा सेंटर, राइट? ठीक है, दिस इज द मेटा सेंटर, राइट? ठीक है, दिस इज द मेटा सेंटर, ध्यान से देखिएगा, मेटा सेंटर, ठीक है? दिस इज द पॉइंट हियर, the point here, that is our B dash, along which force FB is acting. FB, that is force of
Vansi forces, right? Okay, clear? Clear? Now, this is what? This is the theta. Yeh theta tha, toh yeh angle kitna ho jayega, bataiye fatafat. This is the theta. This will be also theta, right? Okay, and this is the GM. This distance is what? This is a distance of a center, metacenter height from the center of gravity. That is the GF. This is known as metacentric height. Right now, when we calculate this height, that the GB, GB dash, what will be the value of GB dash? That is GM sin theta, right? Can we write or not? Company vagile. Hello. GM sin theta, right? Clear? क्लियर है कि नहीं है मैडम को प्लान है देखिए हेलो इज इट क्लियर और नॉट सर ये पीरियड ऑफ ऑसिलेशन पहले का है क्या पीरियड ऑफ ऑसिलेशन जस्ट हम निकाल रहे हैं याद आया तुम लोग को जब मेटा सेंटर पढ़ा रहे थे हाउ द मेटा सेंटर हाइट कैन बी कैलकुलेटेड इस समय ये फ्री बॉडी डायग्राम हमने बताया था याद है ठीक है स्टेबिलिटी ये रिवीजन करवा रहे हैं क्या नहीं रिवीजन नहीं करवा रहे टाइम पीरियड ऑफ ऑसिलेशन मैडम मेरे प्लान है करवा रहे हेलो क्लियर है विकेश हेलो यस सर ओके ठीक है तो ध्यान से देखिएगा अच्छा आप शुरू से पढ़े एसएचएम का इक्वेशन ठीक है ये क्या करेगा एक सिंपल हार्मोनिक मोशन क्रिएट करेगा ठीक है यहाँ पे क्या होगा एक सिंपल हार्मोनिक मोशन को हम ऑब्जर्व करते हैं ठीक है सिंपल हार्मोनिक मोशन मतलब क्या हो गया अबाउट ए सिंगल पॉइंट द बॉडी विल ऑक्सीलेट ठीक है बॉडी क्या करेगा अबाउट एम के अबाउट क्या करेगा ऑक्सीलेशन स्टार्ट हो जाएगा राइट ठीक है कैन बी राइट हियर रिस्टोरिंग कपल इज व्हाट रिस्टोरिंग कपल इज नथिंग आर ई एस restoring couple हमने जस्ट बताया था जस्ट देखो दिस इज द डब्ल्यू हियर डब्ल्यू इन टू दिस डिस्टेंस क्या हो जाएगा जी एम साइन थीटा डब्ल्यू दैट इज द वेट ऑफ द बॉडी इन टू जी एम साइन थीटा राइट दैट इज द टॉर्क हियर ठीक है हमने इस कंडीशन में क्या कहा था इस कंडीशंस में क्या कहा था कि हमने एक एक्सटर्नल टॉर्क दिया तो देयर विल बी ए रिस्टोरिंग कपल विल बी जनरेटेड ड्यू टू द बायंसी फोर्सेस ड्यू टू दिस बायंसी फोर्सेस राइट ठीक है तो इस बायंसी फोर्सेस के कारण क्या हो जाएगा मेरे पास रिस्टोरिंग कपल जनरेट होगा और दिस रिस्टोरिंग कपल कैन बी रिटन एज डब्ल्यू इंटू जी एम साइन थीटा ठीक है डब्ल्यू इंटू जी एम साइन थीटा कैन बी राइट हियर और नॉट एंड W क्या होता है W इज नथिंग इन दिस केस व्हेन द फ्लोटिंग कंडीशंस में क्या होता है W इज इक्वल टू FB ठीक है तो यहां से ध्यान दीजिए W into GM sin theta that will be restoring couple and that will be equal to minus of I into alpha right I into alpha ध्यान से देखिएगा I into alpha ठीक है क्लियर है फोर्स इज इक्वल टू क्या होता है इन द लिनियर कंडीशंस फोर्स इज इक्वल टू क्या होता है एफ इज इक्वल टू एम इंटू ए याद कीजिए इन द लिनियर कंडीशंस लिनियर केस में क्या होता है लिनियर मोशन के केस में होता है और एंगुलर मोशन के केस में क्या हो जाएगा फोर्स के जगह पे क्या आ जाता है टॉर्क आ जाता है एंड टॉर्क इज इक्वल टू मास के जगह पे क्या आ जाएगा एंगुलर कंडीशंस में मोमेंट ऑफ इनर्शिया दैट इज आई और एक्सलेशन के जगह पे क्या आ जाएगा एंगुलर एक्सलेशन राइट ठीक है तो टॉर्क कैन बी रिटन एज टॉर्क इज द प्रोडक्ट ऑफ मोमेंट ऑफ इनर्शिया इनटू एंगुलर एक्सलेशन राइट कैन बी राइट और नॉट ये सेम चीज है एनोलोगस टू लिनियर इक्वेशंस जैसे लिनियर इक्वेशंस में हम करते हैं फोर्स इज इक्वल टू मास इनटू एक्सलेशन दैट इज द लिनियर एक्सलेशन In similar fashion, we can write that torque is equal to moment of inertia, that is mass moment of inertia, into alpha. That is, alpha is what? Alpha is the angular acceleration. Okay, clear? Hello? Is it clear or not? Tell me. Hello?
यस सर ओके हाँ तो बोलो राइट ठीक है तो अब हम माइनस यहाँ पे साइन क्यों लगाए क्योंकि इसका डायरेक्शन क्या है अपोजिट है किसके अपोजिट है सपोज कि हमने डिफ्लेक्शन किधर दिया डिफ्लेक्शन सब दिया है क्लॉकवाइज की तरफ लेकिन क्या है रीस्टोरिंग का पल इज एक्टिंग टुवर्ड्स एंटी क्लॉकवाइज ठीक है दैट इज व्हाई नेगेटिव साइन इज यूज हियर राइट ठीक है नाउ व्हाट इज एक मिनट राइट नाउ It can write here by simplifications I into alpha plus W into GM sine theta that will be equal to zero. Okay, ठीक है? Where I क्या है? I is nothing. I is the mass moment of inertia and can be written as m into k square. Where k is क्या है? K is the रेडियस ऑफ जायरेशन याद है रेडियस ऑफ क्लियर के इज व्हाट रेडियस ऑफ जायरेशन इज इट क्लियर और नॉट बोलो कोई कुछ पूछ रहा था क्या सर डब्ल्यू इज इक्वल टू यहाँ एफ बी कैसे के लिखे थे सर डब्ल्यू इज इक्वल टू एफ बी यस सर हाँ हाँ डब्ल्यू देखो अंडर द फ्लोटिंग कंडीशंस में क्या है कोई भी बॉडी क्या कर रहा है वाटर में फ्लोट कर रहा है राइट ठीक है तो इस पे क्या लग रहा है बॉडी का वेट लग रहा है बॉडी का वेट लग रहा है दैट वेट दैट इज द वेट दैट विल बी बैलेंस्ड बाय द फोर्स दैट इज नोन एज बायंसी फोर्सेस ठीक है यदि बायंसी फोर्स को बैलेंस करेगा डब्ल्यू सॉरी वेट को जो बैलेंस करेगा एफ बी तभी ये क्या करेगा तैरेगा या फ्लोट करेगा राइट ठीक है यदि मान लो कि एफ बी का वैल्यू कम हो गया तो वाटर में क्या करेगा ये बॉडी सिंक कर जाएगा मतलब डूब जाएगा समझ में आ रहा है बात तो फ्लोटिंग के कंडीशंस में बताए थे याद करो फ्लोटिंग के नोट्स में हमने दे रखा ठीक है उस कंडीशंस में क्या हो जाएगा डब्ल्यू दैट विल बी इक्वल टू एफ बी क्लियर है क्लियर और नॉट क्लियर और नॉट तुम लोग बोलो क्वेश्चन पूछते हो तो हाँ या ना बोलो ओके वेरी गुड ठीक है तो आगे बढ़ते हैं यहाँ पे रेडियस ऑफ जायरेशन हो गया राइट एंड एंगुलर एक्सेलरेशन अल्फा इज व्हाट वेयर अल्फा इज एंगुलर एक्सेलरेशन अल्फा इज एंगुलर एक्सेलरेशन ठीक है एंड कैन बी रिटन एज डी टू थीटा डिवाइडिंग बाय डी टी ठीक है क्या करते हैं कि हम जैसे मान लो कि x इज व्हाट x मान लो कि डिस्प्लेसमेंट है ठीक है तो हम वेलोसिटी निकाला तो क्या कर देंगे x डॉट कर देंगे या dx by dt कर देंगे सिमिलरली मान लो एक्सेलरेशन निकालना होगा तो क्या कर देंगे इसको डबल x x डबल डॉट या d2x डिवाइडिंग बाय dt स्क्वायर राइट इसी तरह हम क्या कर देंगे कि सपोज दिस इज द थीटा थीटा इज इक्वल टू ए थीटा इज क्या थीटा इज द डिस्प्लेसमेंट एंगुलर डिस्प्लेसमेंट सिमिलरली सपोज कि वी आर गोइंग टू कैलकुलेट द एंगुलर वेलोसिटी सपोज एंगुलर वेलोसिटी हमें निकालना है ठीक है तो उसको क्या करेंगे थीटा डॉट या डी थीटा वाई डी टी सिमिलरली मान लो कि अल्फा निकालना दैट इज एंगुलर एक्सेलरेशन तो क्या करेंगे थीटा डबल डॉट या डी टू थीटा वाई डी टी स्क्वायर राइट याद है ना ये सब चीज आप लोग ट्वेल्थ में पढ़ के आए हो ठीक है तो वही चीज हम बता रहे हैं ठीक है तो अल्फा इज इक्वल टू डी टू थीटा वाई डी टी स्क्वायर कैन वी राइट हियर ठीक है एंड थीटा जो होता है थीटा इज एज्यूम्ड एज वेरी स्मॉल थीटा इज एज्यूम्ड एज वेरी स्मॉल ओके कैन वी राइट साइन थीटा इज नियरली इक्वल टू थीटा कैन वी राइट और नॉट देखो यहां पे साइन थीटा को क्या लिख देंगे थीटा लिख देंगे नाउ द सिंपलीफाइड इक्वेशन विल बी व्हाट सिंपलीफाइड इक्वेशन यहां से आप इस इक्वेशन में आ जाओ ये इक्वेशन वन हो गया फ्रॉम इक्वेशन वन वी कैन राइट हियर आई इंटू अल्फा आई का जगह पे हम क्या लिख सकते हैं आई का जगह पे लिख सकते हैं एम इंटू के स्क्वायर इंटू अल्फा का जगह पे क्या लिख सकते हैं थीटा डबल डॉट लिख सकते हैं थीटा डबल डॉट डी टू थीटा बाई डी टी स्क्वायर को भी थीटा डबल डॉट लिखते हैं राइट प्लस अब क्या मेरे पास आया बताओ डब्ल्यू जी एम इंटू थीटा आ गया डब्ल्यू इंटू जी एम इंटू थीटा दैट विल बी द स्टैंडर्ड इक्वेशंस राइट
ठीक है, स्टैंडर्ड इक्वेशन अभी नहीं, देखो अब आ गया, इसको और सिंप्लीफाई करते हैं, तो थीटा डबल डॉट प्लस डब्लू इंटू जी एम डिवाइडिंग बाय एम के स्क्वायर इंटू थीटा, ओके दैट इज इक्वल टू जीरो, एंड दिस इज द स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ इक्वेशंस ऑफ एसएचएम, याद कीजिए आप लोग, ठीक है, दिस इज द स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ इक्वेशंस, ये जो हो गया आपका स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ इक्वेशंस आ गया एसएचएम का, क्लियर है, क्या था स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ इक्वेशंस मेरे पास क्या था, याद कीजिए, याद कीजिए, इन द केस ऑफ लिनियर मोशंस द ऑक्सीलेशंस विल बी, जब हम लिनियर मोशंस की हम बात करते थे, यदि सपोज ए स्प्रिंग मास सिस्टम है, ए स्प्रिंग मास सिस्टम है विच इज स्ट्रेस्ड फ्रॉम इट्स इनिशियल पोजीशंस, the what will be the equations of motion, suppose this is the having the mass m and displacement x, theek hai, to yahan pe yaad karo x double dot plus omega square into x is equal to zero, that was the equations, right, theek hai, clear hai, yahi equations tha na in the case of spring mass system, ठीक है, यहाँ पे वो similar चीज है, देखो यहाँ पे angular की हम बात करते हैं, यहाँ पे linear की हम बात करते हैं, तो x double dot is nothing, it is the linear acceleration, and theta double dot is nothing, it is the angular acceleration, ठीक है, so can we compare this equation with this equation, तो यहाँ से क्या आ जाएगा, w आ जाएगा, w that is omega naught square, that will be equal to how much, that will be equal to w into जी एम इन डिवाइडिंग बाई एम इंटू के स्क्वायर, दिस इज आवर ओमेगा स्क्वायर, दैट इज द नेचुरल फ्रीक्वेंसी और नेचुरल एंगुलर फ्रीक्वेंसी, राइट, ठीक है, तो यहां से हम देखते हैं, यहाँ पे हेलो हेलो सर, हाँ बोल रहा इन करने के लिए, हाँ क्या बोल रहे को इन कीजिए ना सर, रबी को इन किए हैं, उसका नेटवर्क इश्यू लग रहा है, रबी ओके ओके ठीक है, चलो रबी को इन कर दिया मैंने, ओके ओके राइट नाउ, देखो अब देखो हम क्या लिखते हैं कि W इज इक्वल टू व्हाट, W इज इक्वल टू W नॉट दैट विल इक्वल टू, यहाँ पे स्क्वायर था, यहाँ पे आ जाएगा तो रूट अंडर हो जाएगा, that is root is equal to how much, root is equal to w, ठीक है, यहाँ पे w into gm dividing by m into k square, can we write here or not, can we write tell me, okay, ठीक है, और सिंप्लीफिकेशन करते हैं, तो W इज क्या है, W वेट ऑफ द बॉडी, हमने क्या कहा था, W इज नथिंग, इट इज द वेट ऑफ द बॉडी, वेट ऑफ द बॉडी, एंड वेट ऑफ द बॉडी कैन बी रिटन एज व्हाट, m इंटू जी लिख सकते हैं, m इंटू जी मास इंटू जी इज द वेट ऑफ द बॉडी इंटू जी इंटू एम, राइट, जी इंटू एम डिवाइडिंग बाई एम इंटू के स्क्वायर, m into k square, right, ठीक है, m से यहाँ पे m कट गया, मेरे पास क्या बच रहा है, मैं बताइए क्या, ये w not कैसे, क्या है यहाँ पर, w not तो अभी बताया ना, angular frequency of the vibration, angular frequency of oscillation, देखो अभी बताया ना मैंने, इस ये क्या है, it is analogous to w not, या इस question से comparison किया हमने, ठीक है, linear equations of SHM से हमने comparison किया, तो W not value of W not will be equal to W capital W into GM dividing by M K square, that is the W not square, तो W निकालना है, W not निकालना है, that is the angular frequency of the oscillation, ठीक है, तो यहाँ पे root under आ जाएगा, जैसा कि हमने next slide में लिखा, ठीक है, तो यहाँ पे W capital W क्या है, that is weight of the body, that is equal to mg, ठीक है, तो m से नीचे भी m है, cancel हो गया, तो राइट नाउ व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ द एंगुलर फ्रीक्वेंसी, एंगुलर फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला देखो यही आ जाएगा मेरे पास, जी इंटू जी एम, रवि का नेटवर्क इश्यू है फिर से अभी आ, देखो चलो डिवाइडिंग बाय के स्क्वायर, राइट, दिस इज द इक्वेशंस
to calculate the angular frequency of the oscillations of a floating body, right? ठीक है. And when you are going to calculate the time period, how the time period can be calculated? Can be right? How the time period can be calculated? हमने time period की बात किया था. How the time period? Time period कैसे calculate करेंगे? टाइम पीरियड क्या होता है बताओ? ओमेगा इज इक्वल टू, टू पाई बाई टी होता है. दैट इज द टाइम पीरियड. ओमेगा हमारे पास दिया हुआ है, ठीक है. ओमेगा दिया हुआ है तो हमें क्या निकलना है? टाइम पीरियड निकलना है. तो क्या करोगे, बताओ? यहाँ आ जाएगा डब्लू, नीचे चला जाएगा. दैट इज टू पाई रूट ओवर, ये जो टर्म है के ऊपर चला जाएगा, जी ये नीचे चला जाएगा, ये ऊपर वाला टर्म, राइट. ठीक है, तो यहाँ पे लिख सकते हैं के स्क्वायर डिवाइडिंग बाय जी इंटू जी एम. जी एम इज व्हाट? जी एम इज द मेटासेंट्रिक हाइट, के इज द रेडियस ऑफ जायरेशन, एंड जी इज द ग्रेविटेशनल कॉन्स्टेंट, राइट. दिस इज द टाइम पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन, राइट. ठीक है, क्लियर है? इज इट क्लियर? इज इट क्लियर टू एवरी वन? यदि कोई डाउट है तो बताइए यहाँ तक. दिस इज द टाइम पीरियड. यदि पूछेगा टाइम पीरियड तो आपको ये फॉर्मूला इस्तेमाल करना है, ठीक है. और यदि फॉर्मूला भूल गए तो डेरिवेशन कर लेना है. क्या करना है? कपल को बैलेंस कर देना है. कपल को किसे बैलेंस कर लोगे? एक टॉर्क से, टॉर्क आई इज इक्वल टू आई माइनस आई अल्फा से बैलेंस कर लोगे. दैट विल बी गिव्स यू द वैल्यू ऑफ ओमेगा नॉट एज वेल एज टाइम पीरियड, ठीक है. तो इस फिगर में हम क्या ऑब्जर्व करते हैं? देखो यहाँ पे टाइम पीरियड की हम बात करते हैं. दैट इज टाइम पीरियड इज, वेरिंग एज जीएम का वैल्यू क्या कर रहा है? वेरी कर रहा है, ठीक है. एज वेल एज जी इज कॉन्स्टेंट हियर, ठीक है. तो टाइम पीरियड डिपेंड्स अपॉन क्या? डिपेंड्स अपॉन के एज वेल एज जीएम. यही दोनों का वैल्यू पे डिपेंड कर रहा है. सपोज कि हमें जीएम का वैल्यू ज्यादा बढ़ा दी, क्या होगा बताओ? फटाफट बताओ. जीएम का वैल्यू ज्यादा बढ़ा दिया तो क्या होगा? मेटासेंट्रिक हाइट हमने बढ़ा दिया तो टाइम पीरियड क्या होगा? घटेगा कि बढ़ेगा? एज जीएम इज इंक्रीजिंग, वैल्यू ऑफ जीएम इज इंक्रीजिंग, व्हाट विल हैपन कुणाल? Kunal, tell me. Yes, sir. यदि मान लो जीएम का वैल्यू जाती है, मेटासेंट्रिक हाइट यदि हमने इंक्रीज कर दिया तो क्या फर्क पड़ेगा टाइम पीरियड पे? टाइम पीरियड घट जाएगा सर. टाइम पीरियड घट जाएगा, वेरी गुड. आप लोग सब ऑब्जर्व करो, ठीक है. इस इक्वेशन से टाइम पीरियड विल बी डिक्रीज. टाइम पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन क्या हो जाएगा? डिक्रीज कर जाएगा, ठीक है. दैट इज द रिडक्शंस इन द पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशंस ऑफ द बॉडी और शिप. जिस शिप में आप बैठे हो उसका टाइम पीरियड जो होगा क्या करेगा? रिड्यूस कर जाएगा. लेकिन क्या होगा? टाइम पीरियड रिड्यूस कर जाएगा तो क्या हो जाएगा? एज वी हैव ऑब्जर्व हियर, हमने क्या ऑब्जर्व किया कि एज इंक्रीजिंग इन द मेटासेंट्रिक हाइट द टाइम पीरियड क्या हो रहा है? डिक्रीज कर रहा है. रिजल्ट इन द बेटर स्टेबिलिटी. मान लो कि ज्यादा फ्लक्चुएट करेगा और आप बैठे हो किसी बोट पे, बोट का मेटासेंट्रिक हाइट बहुत ज्यादा है, ठीक है, और उसका टाइम पीरियड क्या होगा? कम हो जाएगा. यू विल फील कंफर्टेबल, वहां पे आप क्या फील करोगे? कंफर्टेबल फील करोगे. लेकिन यदि मान लो मेटासेंट्रिक हाइट बहुत कम है, उसका टाइम पीरियड क्या हो जाएगा? बहुत ज्यादा हो जाएगा. टाइम पीरियड क्या हो जाएगा? बताओ, समझे कि नहीं समझे? एक बार फिर से, ठीक है. यदि मान लो मेटासेंट्रिक हाइट हमने बढ़ा दिया, सुन रहे हो ना आप लोग सर? एम आई ऑडिबल और नॉट? ओके, ठीक है. यदि हमने टाइम पीरियड बढ़ा दिया, सॉरी टाइम पीरियड नहीं, टाइम जीएम का वैल्यू बढ़ा दिया, मेटासेंट्रिक हाइट का वैल्यू बढ़ा दिया, तो टाइम पीरियड क्या हो जाएगा? टाइम पीरियड और पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन क्या हो जाएगा? रिड्यूस हो जाएगा. तो दे विल स्टार्ट ऑक्सीलेशन, ठीक है. वो क्या करेगा? ऑक्सीलेट करना शुरू कर जाएगा, जल्दी जल्दी ऑक्सीलेट कर. टाइम पीरियड क्या हो गया हमें?
टाइम पीरियड हमने क्या किया, घटा दिया, तो ऑक्सीलेशन टाइम पीरियड कम हो जाएगा, ठीक है, तो दे विल ऑक्सीलेट रैंडमली, ठीक है, जैसे जल्दी जल्दी वो क्या करेगा, ऑक्सीलेट करना शुरू कर जाएगा, यू विल नॉट फील कंफर्टेबल, दैट इज कंफर्टेबिलिटी विल बी डिक्रीज, ठीक है। तो मान लो कि जिस शिप का आपका जीएम का वैल्यू ज्यादा होता है, मेटासेंट्रिक का वैल्यू ज्यादा होता है, तो उस शिप में आप बैठ नहीं सकते हो, उस शिप में आपको कंफर्टेबल फील नहीं होगा। तो कंफर्टेबल फील कराने के लिए हम क्या करेंगे यहाँ पे, कि हम टाइम पीरियड को क्या करेंगे, बढ़ाएंगे। तो टाइम पीरियड को बढ़ाने के लिए क्या करेंगे, हम जीएम के वैल्यू को क्या करेंगे, घटा देंगे। समझ में आ रही है, या तो के का वैल्यू बढ़ाएंगे, या तो के का वैल्यू बढ़ा देंगे, या और जीएम का वैल्यू घटा देंगे, यही ना होगा, दो कंडीशंस मेरे पास है, ठीक है। इस कंडीशंस में क्या हो जाएगा, वी विल फील मोर स्टेबल, राइट, ठीक है। ये हम क्या, पैसेंजर, कोई भी पैसेंजर शिप जो होता है, कोई भी पैसेंजर शिप जो बनता है, तो उसमें जीएम का वैल्यू मिनिमम रखा जाता है, सो दैट द पैसेंजर फील्स कंफर्टेबल, राइट, ठीक है। लेकिन स्टेबिलिटी उसमें कम हो जाएगा, ठीक है, उसका डूबने का चांस थोड़ा सा ज्यादा रहता है। लेकिन यदि मान लो कि कार्गो शिप है, तो कार्गो शिप में क्या रहता है, कार्गो शिप में बहुत सारा सामान रखा हुआ रहता है, ठीक है, दिस इज द कार्गो शिप हियर, राइट, दिस इज द कार्गो शिप हियर, ठीक है, कार्गो शिप में बहुत सारा सामान रखते हैं, ये सेंटर लाइन से ना डिस्टेंस पे रखते हैं, तो दैट द क्या करते हैं यहाँ पे, इसका जो आपका सेंटर ऑफ जो आपका ये के का वैल्यू है, दैट इज द मास रेडियस ऑफ जायरेशन, दैट इज के का वैल्यू क्या हो जाता है, इंक्रीज कर जाता है, इन सच दैट द टाइम पीरियड विल बी इंक्रीज, और टाइम पीरियड इंक्रीज करेगा तो वो कंफर्टेबली वो मूव करेगा, जो कार्गो शिप है कंफर्टेबली वो मूव करेगा, ठीक है, क्लियर है, क्लियर, ओके। बट इन केस ऑफ वार शिप, जो आपका जो वार शिप जो होता है, जिसे जो नेवी वाले यूज करते हैं, दैट इज नोन एज वार शिप, राइट, ठीक है। तो वार शिप और रेसिंग जो होता है, रेसिंग स्कूटर जो होता है, वाटर स्कूटर, दैट इज द रेसिंग याच बोलते हैं उसको, ठीक है, उसमें स्टेबिलिटी का इंपॉर्टेंस ज्यादा है, ठीक है, कंफर्टेबिलिटी से ज्यादा वहां पे क्या चाहिए, हमें स्टेबिलिटी चाहिए, तो वहां पे क्या है, वी आर यूजिंग द लार्जर मेटासेंट्रिक हाइट इन दैट केस, इन द वार शिप एंड रेसिंग बोट, वी आर यूजिंग द लार्जेस्ट और लार्जर मेटासेंट्रिक हाइट, राइट, ठीक है। तो फॉर वार शिप, कैन वी राइट हियर, फॉर वार शिप देखो, फॉर वार शिप द वैल्यू ऑफ जी एम इज 1.3 to 1.8 meter, दैट इज द मैक्सिमम वैल्यू, राइट, फॉर पैसेंजर शिप क्या जीएम का वैल्यू कहाँ रखते हैं, जीएम का वैल्यू हम रखते हैं 0.32 to 1.2 meter के अंदर रखते हैं, राइट, ठीक है, दिस इज द रेंज, हाउ विल यू डिजाइन द शिप, ठीक है। तो यहाँ पे समझ में आया किस चीज का इंपोर्टेंस है, वार शिप के केस में क्या है, स्टेबिलिटी का कंसेप्ट आएगा, ठीक है, वहां स्टेबल हमको ज्यादा चाहिए, तो स्टेबल कम चाहिए तो वो क्या करेगा, ऑक्सीलेट ज्यादा करेगा, वारशिप जो है हिलेगा ज्यादा, लेकिन वो काफी स्टेबल रहेगा। बट पैसेंजर जो शिप होता है उसमें क्या चाहिए, हमें स्टेबिलिटी चाहिए, पैसेंजर को स्टेबल फील कराना है, ठीक है। तो उस कंडीशन में आपका जीएम का वैल्यू, दैट इज द मेटासेंट्रिक हाइट, शुड बी एज लो एज पॉसिबल, राइट, क्लियर टू ऑल ऑफ यू, इज इट क्लियर टू ऑल ऑफ यू और नॉट, इज इट क्लियर टू ऑल ऑफ यू और नॉट, हेलो, इज देयर एनी क्वेश्चन रिगार्डिंग द स्लाइड, टेल मी, अमित, दशरथ, कुणाल, हाँ बोलो, ये वाला जो नोट्स आप भेजे थे तो उसमें होगा ना, ये वाला चेक करो एक बार, चेक करो, नहीं होगा तो फिर हम बना के भेजते हैं, ठीक है, मेरे पास नोट्स है, मेरा खुद का नोट बना हुआ, ठीक है, तो क्लियर है, स्लाइड क्लियर है ना, ओके, वेरी गुड, ठीक है। तो इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस देखेंगे, नहीं तो कल कुछ दूसरा टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है, कुछ दूसरा टॉपिक, नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे। यहाँ तक हमारा खत्म हो गया, बाउंसी एंड फ्लोटेशन का कंसेप्ट यहाँ तक था, उसके बाद इससे रिलेटेड कुछ आप लोग क्वेश्चंस खुद से करिए, गेट से रिलेटेड क्वेश्चंस, राइट, ठीक है, वी विल स्टार्ट न्यू थिंग्स फ्रॉम टुमारो ऑनवर्ड्स, राइट, ठीक है। तो आई एम गोइंग टू क्लोज द सेशन राइट नाउ, थैंक यू and take care.